को पता है जो वुल्व्स होती है, वुल्व्स, ठीक है, उनको देखा आपने कभी भी, उनकी जो ग्रुप होती है, एक ग्रुप में चलते हैं और उनकी ग्रुप में सब लोग इंपॉर्टेंट लोग ही होते हैं, ठीक है, कि जो लोग होंगे वो हमारे ग्रुप को आगे बढ़ाने का काम करेंगे, ठीक है, और वो हमें अपना एफर्ट लगाएंगे, ठीक है। तो वो लोग अपनी एक ग्रुप बना के चलते हैं। सेम हमें भी ऐसा ही करना चाहिए, हमें भी क्या करना चाहिए, एक ग्रुप बनानी चाहिए, लेकिन वो ग्रुप हमारी इंपॉर्टेंट लोगों से घिरी होनी चाहिए, ना कि अरे गहरे झंडों गहरों से। समझ में आया? सही ग्रुप बनाओ जो तुम्हें आत्मज्ञान की तरफ ले जाए, जो तुम्हें वेदांत की तरफ ले जाए, जो तुम्हें आत्म नॉलेज, सेल्फ नॉलेज की तरफ ले जाए। ऐसे इंपॉर्टेंट ग्रुप बनाओ, ठीक है।